चलो खोले क्रिसमस के तोहफे, मुझे देखने हैं क्रिसमस के तोहफे। वे कहाँ हैं मुझे दिखाओ, वे सभी मेरे क्रिसमस पेड़ के नीचे हैं। बड़े और छोटे, लाल और हरे, वे सबसे सुंदर हैं जो मैंने कभी देखे। विशेष और अच्छे, क्या एक आश्चर्य। सैंटा बहुत सारे उपहार लाते हैं, यही मेरा मतलब है।